जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आज आपको यामा 100 इसका साउंड टेस्ट कराने जा रहा हूँ। कितना प्यारा इसका साउंड होता है और जो भी यामा लवर्स मुझे देख रहे हैं वो जानते होंगे इस चीज़ के बारे में। ये नया चीज़ है, 93 मॉडल है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास ये नट टू नट जेन्युइन है। शुक्र अल्लाह का, ये एक एंटीक पीस मैंने रखा हुआ है। मैं आज आपको इसको स्टार्ट करके जो है ना इसका साउंड टेस्ट कराऊंगा। अब यहाँ पर मैं अपने जो है ना व्यूअर्स को बताऊंगा कि इस यामे के अंदर इसका ऑयल पंप अल्हम्दुलिल्लाह चालू है, ठीक है। और मैंने इसका ऑयल खुद से कम किया हुआ है। यहाँ पर देखें ये लाइट है, ठीक है। अब मैं जैसे ही इसको गियर लगाऊंगा तो ये लाइट बंद हो जाएगी, ठीक है। जब लाइट बंद होगी इसका मतलब है कि इसके अंदर ऑयल अभी पूरा है। जब गियर में गाड़ी डालेंगे, ठीक है, तो उसके बाद अगर ये लाइट जलना शुरू हो जाएगी तो इट मीन्स कि इसके अंदर मुबलैल कम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि ये यामे का साउंड आपने देख लिया है। इस तरह मैं इसकी फर्दर वीडियोस भी बनाता जाऊंगा। इसमें हल्की फुल्की मैंने अल्ट्रेशन भी करनी है और जैसे जैसे साथ साथ अल्ट्रेशन होती जाएगी मैं आपको साथ साथ वीडियोस भी बनाता हुआ दिखाऊंगा इंशाल्लाह।